आजकल एक ट्रेंड गाना है हुआ है, पता नहीं आपको पता ही होगा, दम यो गिर के अजीब सही गाना है। तो वो आवाज़ हमारी गाड़ी में आ रही है, गाड़ी आ जाइए। और इसको एसी ऐसे ही आना है, जैसे हम इसको रेस देते हैं गिर करती है। तो ये गिर जो करती है, गिर का जो मसला आ रहा है हमारा, जो इसका एसी का ब्रैकेट है वो इसका ख़राब है। अगर आप गाड़ी में रेस दो गिर की आवाज़ आ रही है तो इसका जो एसी ब्रैकेट है वो चेक कर लें, या लूज़ हो चुका है, या कंप्रेसर लूज़ है, या ब्रैकेट टूट चुका है, या ब्रैकेट कोई किनारा मतलब जो मसला है टेढ़ा है, कुछ चक्कर जैसे आपकी गिर की आवाज़ आ रही है। तो अभी जाके जो गिर की आवाज़ की ख़त्म करते हैं और इसका जो एसी ब्रैकेट है वो रिप्लेस करते हैं, ताकि जो हमारी गिर की आवाज़ है तो वो इसकी ख़त्म हो जाए। लोगों के गानों पे ट्रेंड बना हुआ है, हमारा गाड़ी के अंदर आवाज़ आ चुकी है दम यो गिर। ऐसे ही हम इसको रेस देंगे, गिर करती है ये किस्म की। और मुझे भी फील हो रही है, मोबाइल में शायद आवाज़ ना आए आपको, लेकिन ये गिर कर रही है। तो अभी दुकान पे जाए गाड़ी खोलते हैं और चेक करते हैं इसकी।